भोजन करने का समय छोटी सी है लेकिन बहुत इम्पोर्टेंट बात है। प्रातः एवं सायं 2 बार करना चाहिए, बीच में भोजन नहीं करना चाहिए। प्रातः का समय प्रातः से 1 पहर के बाद और दोपहर के जस्ट पहले भोजन का समय है, लेकिन दोपहर के बाद भोजन नहीं करना चाहिए। दोपहर के अंदर अगर हम भोजन करते हैं तो भोजन से रस की उत्पत्ति होती है, जिससे शरीर हमारा बलवान होता है। दोपहर के बाद भोजन करने से समय, बल, क्षय इन तीनों का नाश होता है। छोटी सी है लेकिन बहुत महत्वपूर्ण है। थैंक यू वेरी मच।